अरे रुक जा सरदारा, उठा दूंगा अभी। ले तेरी ताई का तकिया सा फाड़। आर्मी की रेस 4 बार मारी मैंने, पेपर में पास ना हूं ता बस। लगा तो इधर नीचे से रोक कर रख जरा। यो है कौन चमूतिया था जिसने पलट दी हो? अरे कोई नहीं, स्टंट मार रहा था इससे। स्टंट तो इसा भी लगवाऊंगा मैं। जरा एक बार इसे सीधा कर दूं, फिर स्टंट मैन को सीधा करूंगा। ऐसे ऐसे मुर्गों की तो तलाश में रहूं मैं। सरदार लगा इसे जोर यार, कैसे कर। ओहो पलट गई, हो गई सीधी। देख अब इसके मालिक को बुला, उसे सीधा करूंगा। 5,000 रुपए, 2 लीटर दूध और 24 पराठे तुरंत भिजवा।